आज दिनांक 27/5/2023 को सुबह के 6:35 हुए और इतनी तगड़ी तूफान आई हुई है। यू कैन सी हियर। मुझे ऑफिस जाना था और इतनी तेज़ बारिश हो रही है, मैं इसमें कैसे जाऊँ। तो काफ़ी मौसम आप देख सकते हो कैसा। अभी तो थोड़ा खुल गया है, इतना डार्क कर दिया था कि ओहो हो, इतना काला अंधेरा हो गया, कुछ नहीं दिख रहा था। सी हो गया है। देखिए पेड़ को पकड़ो। नहीं कर लो। बहुत तेज तूफान है। तो प्लीज़ आज जो निकलने वाले हैं ऑफिस के लिए, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि बी केयरफुल, ध्यान रखिए ताकि भीग न जाएं। और आज का तूफान काफ़ी हवाओं के साथ है, तो बी केयरफुल, बी अलर्ट। थैंक यू।